Hello students, let's start up with the fresh exercise. Exercise 1.5, chapter 1. So this is chapter 1, lecture 7. This is chapter 1, lecture 7 with exercise 1.5. And this basically consists of these three basic concepts that we should be very clear with: universal set, what is meant by complement of a set, what is basically a Venn diagram. And this is in my booklet 1A. Universal booklet 1A ke FRC formula results and concept point 19 and 20 will be a today's target, and we'll be through with all the points to be used in exercise 1.5. Fine. Let's see what he says in a universal set. The first point is universal set. So don't think this is something, a set name we have given, because people say that sometimes, ki sir, universal set has got something to do with universal classes. No, universal set is a big boss set in all the question, in all the questions. Jaise kisi bhi particular question mein 10 sets hain, to uske andar jo set sabse big boss set hoga, jiske andar sabhi sets ke element present honge, ya hum aisa kahein ki jitne set us question mein involved hain, wo sab universal set ke subsets honge. So this is very important to see in universal set in any question is a big boss set. Jitne set us question mein use karenge, us sabhi ke element universal set mein present honne chahiye. To wo question ke format mein hai. Otherwise there is something wrong with the question. There is something wrong with the solution. There is something wrong with the statement. So universal set is a big boss set which contain all the elements of the sets present in that question. Fine. Let us say, अगर मैं यूज करूं कि ए इज लेट से 1, 2, 3, 4 सो ऑन टिल 10, फाइन. और मैं बी एक सेट लिखता हूं, कोई भी सेट लिखें, ये बी इज 2, 4, 6, 8, 10, सी इज 1, 3, 5, 7, 9, डी इज सेट 1, 5, 7, 10, ई इज सेट 6, 9, 10, fine. So I'll say if in a one question we have sets like this A B C D E. So I'll say A is my universal set in this question. A will become my universal set. Why? Because B is subset of A, C is subset of A, D is subset of A, E is subset of A. So if all the set present in the question, the five different set other than A, there are four set B, C, D, E, and all these sets are basically set of this A. So A is a big boss set. So we say this A can be what? Universal set. Universal set is represented by U. Ab sometimes people ask it, what is the difference between union? Union bhi U se represent karte the. और यूनिवर्सल सेट को भी यू से रिप्रेजेंट करते हैं. सो आप नोट्स में ध्यान से देखना, 1.5 के अंदर जहां जहां यूनिवर्सल सेट और यूनियन आया है, यूनियन का जो यू होता है वो थोड़ा सा हाइट में कम होता है और ऐसे डीप होता है, और यूनिवर्सल सेट का जो यू होता है वो थोड़ा सा डीपर होता है, ऐसे होता है. दिस इज मोर डीप, दिस इज लेस डीप, ठीक है जी. यूनियन का यू जो होता है वो थोड़ा सा डीप कम होता है, यूनिवर्सल का यू इज मोर डीप, एंड इंटरसेक्शन में ये रिवर्स हो जाता है, इंटरसेक्शन में यही ऐसे नहीं होते थे. सो दिस इज देयर फ्यू सम पॉइंट्स व्हिच आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू टू नो इट. समटाइम बच्चों को पता ही नहीं लगता क्या फर्क होता है. ऐसा नहीं कि अब आपको हर जगह हाइट नापनी है, अंडरस्टूड है, जहां पे आप यू यूज कर रहे हैं यूनिवर्सल है तो उसमें हाइट थोड़ी बहुत आगे नीचे गया है. बट समटाइम्स समबडी आस्क सर इसमें फर्क होता है, यू में भी यू यूज करते हैं, यूनिवर्सल में भी यू यूज करते हैं, और यूनियन में भी सेम फॉर्मेट यूज करते हैं. तो यूनियन का जो यू फॉर्मेट होता है उसकी हाइट थोड़ी सी कम होती है, फाइन. सो टाइप दोनों की यू फॉर्म में होती है, फाइन. सो आई विल से माय दिस सेट इज माय यूनिवर्सल सेट. सो यूनिवर्सल सेट इन एनी क्वेश्चन इज दैट सेट इन विच ऑल द सेट प्रेजेंट इन दैट सेट अदर देन दिस आर सबसेट ऑफ दिस. सो बी इज सबसेट ऑफ यू, सी इज सबसेट ऑफ यू, डी इज सबसेट ऑफ यू, E subset of U. So all the set present in the questions are subset of a U.
फाइन। और इसको लिखते कैसे कि वेन डायग्राम में इसको और रिप्रेजेंट करके आपको ब्रीफ करते हैं कि हाउ डू वी शो दिस इन अ वेन डायग्राम। वेन डायग्राम में इसको ऐसे शो किया जा सकता है, ध्यान से देखें, दिस इज अ वेन डायग्राम, फाइन। दिस रेक्टेंगल इज रिप्रेजेंटेड फॉर यू, यूनिवर्सल सेट इज रिप्रेजेंटेड बाय दिस रेक्टेंगुलर ब्लॉक, फाइन। एंड दिस स्मॉल सेट्स बी सी डी अदर देन यूनिवर्सल सेट आर रिप्रेजेंटेड बाय सर्कल, उसको या तो सर्कल से रिप्रेजेंट करते हैं या एलिप्स से रिप्रेजेंट करते हैं। सेट्स कैन बी रिप्रेजेंटेड बाय अदर देन यूनिवर्सल सेट, यूनिवर्सल सेट इज रिप्रेजेंटेड लाइक दिस, अदर सेट कैन बी रिप्रेजेंटेड बाय अ सर्कुलर फॉर्म और बाय एलिप्टिकल फॉर्म, नॉट अ प्रॉब्लम। ठीक है, अब आप ध्यान से देखें तो इस केस में अगर मुझे वर्किंग करना है सो आई कैन यूज लुकिंग इन टू इट, थोड़ा सा टेक्निकल पार्ट है, अगर मैं इसको ऐसे यूज करूं, लेट अस से A set of 1, 3, 5, 7, 9 and B set of 2, 4, 6, 8, 10, fine, and C's set of 5, 6, 7, 8, 9, fine। तो बताएं इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे वेन डायग्राम के फॉर्म में। Just see it. So A is B's and C's. मेरा ये वाला सेट A है, ध्यान से देखें, ये B है और ये C है। All A B C, A is subset of U, तो A B U के अंदर है। B is subset of U, तो B B U के अंदर है। C is also subset of U. This is mandatory. All these set has to be subset of a universal set. तो सभी सेट्स को हमने यूनिवर्सल सेट के अंदर लिखा है। थोड़ा सा देखें एलिमेंट्स को कैसे लिखने हैं। ध्यान से देखेंगे। Now what is common in A and C? A and C में क्या कॉमन है? अगर आप ध्यान से देखें तो A and C में जो कॉमन है that is 5, 7, 5 and 7 and 9. A and C में कॉमन है तो A and C में लिखेंगे 5, 7, 9, फाइन। और बी एंड सी में क्या कॉमन है? बी एंड सी में कॉमन है 6 and 8, तो इसको लिख देंगे 6 and 8, फाइन। ए में बाकी क्या रह गया? ए में बाकी रह गया 1, 3, 5, 7, 9। बी में क्या रह गया? 2, 4, 6, 8, 10, फाइन। और सी के एलिमेंट क्या है? सी के एलिमेंट क्या है? 5। देखिए सी के एलिमेंट क्या है? सी के एलिमेंट है 5, 6, 7, 5, 7, 5, 6, 7, 8, 9। ये सब सी के एलिमेंट बन गए। और बीओसी में कुछ कॉमन नहीं था तो आप देखेंगे ए और बी में कुछ कॉमन नहीं था तो ए को यहां लिखा, बी को यहां लिखा। इसमें कुछ भी कॉमन नहीं है, ये सारे ऑड नंबर है, ए के सारे ऑड नंबर है और इसके सारे इवन नंबर है। बट सी के इनके सब कॉमन है तो जो ए और सी के कॉमन है उसको इस वाले ब्लॉक में डाल देंगे, जो बी और सी के कॉमन है उसको इस वाले ब्लॉक में डाल देंगे। दिस काइंड ऑफ रिप्रेजेंटेशन ऑफ दिस सेट इज नोन एज वेन डायग्राम। इसको कहते हैं वेन डायग्राम। वेन डायग्राम इज अ डायग्रामेटिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ अ सेट जिसमें यूनिवर्सल सेट को रेक्टेंगुलर ब्लॉक से लिखते हैं और बाकी सारे एलिमेंट्स को उसके ब्लॉक में लिखते हैं। सो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल टू से कि बी ए बी सी सर्कल से रिप्रेजेंट करते हैं। ए के एलिमेंट क्या है? 1, 3, 5, 7, 9। बी के एलिमेंट क्या है? 2, 4, 6, 8, 10। 2, 4, 6, 8, 10। और सी के एलिमेंट क्या है? 5, 6, 7, 8, 9। अब आप इस सी वाले सर्कल को देखो, 5, 6, 7, 8, 9, फाइन। सो व्हाई? बिकॉज सम एलिमेंट आर कॉमन बिटवीन ए एंड सी, वो है 5 and 7, एंड द एलिमेंट कॉमन इन बी एंड सी इज व्हाट? 6 and 8। तो ऐसे ब्रीफ करते हैं, फाइन। और ये सारे के सारे एलिमेंट 1 to 10 आर द एलिमेंट्स ऑफ अ यूनिवर्सल सेट इज बेसिकली ब्रीफ। यूनिवर्सल सेट के अंदर सारे एलिमेंट आ गए, ए के भी आ गए, बी के भी आ गए, सी के भी आ गए। मान लो यूनिवर्सल सेट में 2 एलिमेंट और थे, 10 के बाद 15 और 20 और हैं, मान लो। अब उनको कहां लिखेंगे? वो एबीसी में नहीं आएंगे, वो एबीसी के बाहर आएंगे, 15, 20। सो यूनिवर्सल सेट हैज 15, 20 बट दे आर नॉट प्रेजेंट इन एबीसी,
तो ए में ए के एलिमेंट, बी में बी के एलिमेंट, सी में सी के एलिमेंट, जो दोनों में कॉमन है वो ऐसे रिप्रेजेंट होगा, जो दोनों में कॉमन है कॉमन पोर्शन में होगा, ए और बी में कुछ कॉमन नहीं है तो ए और बी बिल्कुल सेपरेट है, कुछ कॉमन ए और सी के हैं तो हमने सी को भी कट कराया ऐसे और बी को भी कट कराया, यहां कॉमन एलिमेंट इसके आ गए, यहां कॉमन एलिमेंट इसके आ गए, और जो तीनों में नहीं है एबीसी में 15-20 इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं, इसमें नहीं है यूनिवर्सल सेट। सो दिस वन एग्जांपल कैन मेक यू अंडरस्टैंड कि हाउ टू राइट अ सेट इन वेन डायग्राम फॉर्म। सो यूनिवर्सल सेट इज रिप्रेजेंटेड बाय रेक्टेंगुलर ब्लॉक, बिग बॉस सेट, और जितने सेट उस क्वेश्चन में जितने भी सेट प्रेजेंट है सब इसके सबसेट होंगे जी। Find A will be subset of universal set, B will be subset of universal. It has to be all set of that question, not all the question. आप बोलो सर 11th question में एक set है जो 10th question के universal set में नहीं है, तो 10th question का universal set होगा और 10th question के कुछ और भी sets होंगे, 10th question के जितने sets हैं उस question के universal set के subsets होंगे, 11th question के sets भी कुछ और होंगे उसका universal set भी कुछ और होगा। So it depends from a question to question. Fine. So now this covers with all the three parts. No, sorry, two parts. Universal set cover kar diya, Venn diagram cover kar diya. Now let's see what is meant by complement of a set. Once this definition, because this complete exercise is based on theory. Once this theory part is very clear, concepts aapke funde clear hain. उसके बाद किसी भी क्वेश्चन को उठा के करो, बाय चांस उसमें भी कोई दिक्कत आ रही है तो जब हमारे नोट्स आपके पास हैं तो आपको उसमें भी दिक्कत नहीं आएगी, बिकॉज व्हाट एवर वी आर स्पीकिंग, व्हाट एवर वी आर राइटिंग, सेम फॉर्मेट में इसकी बुकलेट्स आप सबको दे दी गई है। फाइन, नाउ जस्ट सी टू इट व्हाट इज देयर इन अ वेन डायग्राम फॉर दिस कॉम्प्लीमेंट ऑफ अ सेट। जस्ट सी दिस फॉर्मेट, सपोज करें आपके पास यूनिवर्सल सेट है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10 and A is what? 2, 3, 5, 8 अगर ये यूनिवर्सल सेट है उस क्वेश्चन का और ये A है तो A के सारे एलिमेंट U में प्रेजेंट होंगे, तो 2, 3, 5, 8 देख लें ध्यान से, 2, 3, 5, 8 एग्जाम्पल लिखते समय सपोज करें बी आपके पास है 1, 5, 6, 10 और सी आपके पास है लेट अस से 4, 6, 8, 10। फाइन, नाउ लेट्स सी हाउ टू राइट ए कॉम्प्लीमेंट। ए कॉम्प्लीमेंट कैसे लिखते हैं, ए कॉम्प्लीमेंट को ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, ए के ऊपर ये डैश लिखते हैं और ए के ऊपर ऐसे सी भी लिखते हैं। कॉम्प्लीमेंट ऑफ अ सेट, कॉम्प्लीमेंट ऑफ अ सेट इज गिवन रिटन बाय ए डैश और ए के ऊपर पावर में सी लिख देंगे। सो ए का कॉम्प्लीमेंट कैसे लिखते हैं, ए कॉम्प्लीमेंट इज नथिंग बट यू माइनस ए। जब भी कॉम्प्लीमेंट निकालना है उस सेट का कॉम्प्लीमेंट निकालते हैं, यूनिवर्सल में से उसको माइनस कर दो वो उसका कॉम्प्लीमेंट बन जाता है। देखिए क्या बनेगा जी, व्हाट इज दिस यू माइनस ए, यू माइनस ए, यू माइनस ए मींस ऑल द एलिमेंट ऑफ यू विच आर नॉट इन ए। कौन कौन से हैं जी, 1, 2 इज देयर, 3 इज देयर, 4, 5 इज देयर, 6, 8 इज देयर, 10। सो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 So there are four elements, we left with four. कौन कौन सा, 1, 4, 6, 8 देखें यहां पे 1, 4, 6, 8 नहीं है जी। U minus A means all element of U which are not in A. This is A complement. Very important. Same way, अगर आपको B का complement लिखना है, B complement, तो B complement means U minus B. All element of U which are not in B. Fine. One है, नहीं लिखेंगे जी। Two. 2 is not there, then 3, then 4, ठीक है, 5 is there, 6 is there, then 8, this is B complement. और अगर आपको C complement लिखना है, किसी का भी complement करना है, तो C means U minus C, आप कर दो, U minus C means all element of U which are not in C, U का कौन कौन सा element C में नहीं है, 1,
2, 3, 1, 2, 3 नहीं है जी, 4 है, फिर 5, 4 है, 5 नहीं है, फिर 6 है, 8 है, 10 है, 6 है, 8 है, 10 है. So, leaving only 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 5 is not present in this. So, C is given you, C complement is U minus C. So, I've got A complement, U minus A, B complement, U minus B, C complement, U minus C. ये फंडों को ध्यान रखना है. ये इस चैप्टर की थ्योरी है, इसको आप ध्यान रखेंगे और इसको कनेक्ट करते जाएंगे, आपको किसी भी क्वेश्चन में दिक्कत नहीं आएगी. अब कोई बोले इसको वेन डायग्राम में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ध्यान से देखना बच्चे, इज वेरी इंपॉर्टेंट. If I have to write in a Venn diagram, again universal set is in the rectangular block. मुझे ये कॉम्प्लीमेंट लिखना है, देखें A, this set is A. तो जो बाहर है सारा A कॉम्प्लीमेंट है. This is very important part. Fine. So if this is a universal set and this set belongs all element of A. तो अदर आउटसाइड पोर्शन इज ऑल ए डैश, ए डैश मीन्स ए कॉम्प्लीमेंट. और ध्यान रखें यूनिव ए और ए कॉम्प्लीमेंट का जब यूनिवर्सल करते हैं तो यूनिवर्सल सेट बनता है. जब ए और ए कॉम्प्लीमेंट का यूनियन करते हैं, यूनियन ऑफ दीज टू विल मेक इट दिस. और देखें अगर आप इस सर्कल के सारे एलिमेंट और जो सर्कल के बाहर हैं उन सभी एलिमेंट को कंबाइन करेंगे तो क्या बनेगा, यूनिवर्सल सेट बनेगा. यूनिवर्सल सेट कैसे बन रहा है, यूनिवर्सल सेट इट इज कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल द एलिमेंट प्रेजेंट इन ए एंड ऑल द एलिमेंट नॉट प्रेजेंट इन ए. सर इस यूनिवर्सल सेट में दो ही एलिमेंट है, एक जो ए में प्रेजेंट है और एक जो ए में नहीं प्रेजेंट है. सो एलिमेंट प्रेजेंट इन ए इज ए, एलिमेंट नॉट प्रेजेंट इन ए इज ए डैश. और जब इन दोनों का यूनियन करते हैं तो क्या बन जाएगा, कंप्लीट यूनियन. ऐसे ही अगर मैं इसको यूनिवर्सल सेट लेता हूं, ये बी है तो इसके बाहर के सारे एलिमेंट बी डैश हो जाएंगे. तो याद रखना है जो एलिमेंट बी में होगा अंदर होगा सर्कल की वो बाहर नहीं होगा, जो बाहर होगा वो अंदर नहीं होगा. अगर कोई एलिमेंट बी में है तो वो बी डैश में नहीं है, और अगर बी डैश में तो बी में नहीं है. सेम वे एनी एलिमेंट प्रेजेंट इन ए विल नॉट प्रेजेंट इन ए डैश. और एलिमेंट तो इसका मतलब क्या हुआ कि क्या ए और ए डैश में कुछ कॉमन है, नो देयर इज ए ए इंटरसेक्शन हैज नथिंग कॉमन, क्योंकि जो एलिमेंट अंदर है वो बाहर नहीं है, जो बाहर है वो अंदर नहीं है. तो दोनों में कॉमन क्या है, कॉमन इज 5. So, दोनों का यूनियन मिलके पूरा यूनिवर्सल सेट बनता है. और कोई पूछे व्हाट इज कॉमन इन दीज टू इनसाइड एलिमेंट एंड आउटसाइड एलिमेंट, नथिंग. सो दिस इंटरसेक्शन दिस इज 5, वेरी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन. ठीक है, फाइन. सो आपने थोड़ी सी ना लॉजिक भी यूज करनी है कि यार ये और ये मिलके ये बनते हैं. सो फाइन. सो समटाइम व्हाट ही सेज, तीसरा पॉइंट, कि अगर यूनिवर्सल सेट में से ए को माइनस कर देंगे, यूनिवर्सल सेट में से ए को माइनस कर देंगे तो क्या रह जाएगा, ए डैश. और अगर कोई बंदा कहे कि यूनिवर्सल सेट में ए कॉम्प्लीमेंट को माइनस करने तो क्या लगेगा, तो इन दोनों को मिलके ये बना है. सो यूनिवर्सल माइनस दिस इज दिस एंड यूनिवर्सल माइनस ए कॉम्प्लीमेंट इज दिस. सो दीज आर ऑल द एफआरसी पॉइंट्स. अगर आप एफआरसी में देखेंगे तो एफआरसी में ये फॉर्मूला ब्लॉकिंग दी हुई है. अदरवाइज जब आपके फंडे क्लियर हैं कि यार कॉम्प्लीमेंट चलता कैसे है, कॉम्प्लीमेंट को ब्रीफ कैसे करते हैं, उसकी फिगर कैसे बनती है, बाय दिस बेसिक डेफिनेशन यू विल बी पोजीशन टू आंसर एवरीथिंग. फाइन. तो एफआरसी के एक एक पॉइंट को ध्यान से देखना है, 1920 के अलावा भी. और कहीं पे कोई पॉइंट आता है आपने उसको सर्कल करके अर्लीस्ट हमको टेक्स्ट करना है कि सर इस पोजीशन में यहां दिक्कत आ रही है. और अगर वो टेक्स्ट आपकी जूम क्लास से पहले आंसर नहीं होता तो जूम में सबसे पहले उसको आंसर करेंगे. शाम की इवनिंग की क्लास शुरू होती ट्यूजडे थर्सडे सैटरडे सॉरी मंडे वेडनेसडे से फ्राइडे 7 to 8 की क्लास से पहले पहले सारे आपके जो भी डाउट्स हैं, जो मैं अभी वट एवर आई एम स्पीकिंग इन दिस वीडियो लेक्चर सेम आई हैव गिवन इन माय असाइनमेंट लेक्चर्स, ये वन बुकलेट में सब कुछ ब्रीफ्ड है. फिर आप प्रैक्टिस करेंगे, जो नहीं क्लियर होगा वो जूम क्लास में अटेंड किया जाएगा, जस्ट टू मेक श्योर कि टॉपिक बाय टॉपिक आपको किसी भी टॉपिक में प्रॉब्लम ना आए. तो जूम में आपकी इंटरेक्शन सेशन चल रहा है और बाय चांस कहीं फंडा वीक है या किसी का शाम को नेटवर्किंग अच्छा नहीं था, अंडरस्टैंडिंग अच्छी नहीं, क्लियरेंस नहीं हुई, कुछ छूट गया किसी भी रीजन से, तो आप वापस आके वीडियो लेक्चर देखें. वीडियो लेक्चर के बाद फिर आप मेरे साथ कनेक्टिविटी में, वीडियो लेक्चर देखते ही आपको बुकलेट समझ में आएगी. वीडियो और बुकलेट के कॉम्बिनेशन के ऊपर जूम का क्लास है.
और इन तीनों के कॉम्बिनेशन के बाद किसी का भी कोई चीज पेंडिंग नहीं रहेगा, एवरीथिंग विल बी ओवर्ड सिस्टमेटिकली क्लास बाय क्लास. फाइन, थैंक यू फॉर दिस पॉइंट. एंड नाउ दिस थ्री पॉइंट्स आर ओवर, यूनिवर्सल सेट, कॉम्प्लीमेंट सेट, वेन डायग्राम, एफएससी 1920. लेट अस सी टू थ्री क्वेश्चन इन दिस एंड वी विल ओवर विद द वर्किंग. फाइन, नाउ व्हाट ही सेज इन दिस. If you see in this exercise 1.5, question 1 is straight. A complement, then is B complement. फिर पहले उसने दिया हुआ है, एक क्वेश्चन में दिया हुआ है, what is A union C whole complement. तो आप पहले क्या करेंगे, पहले आप A union C निकाल दें. जो भी A union C आएगा, जो A union C आएगा उसके बाद universal में से A union C माइनस कर देंगे. जब भी किसी सेट को universal में से माइनस करते हैं तो वो universal माइनस A union C will become what? A union C complement. ये बन जाएगा आपका A union C complement. ठीक है, जैसे हमको A complement निकालना है तो क्या होगा, U minus A. B complement निकालना है तो क्या रहेगा, U minus B. तो U A union C complement निकालना है तो क्या रहेगा, U minus A union C. ठीक है, आप A union C को निकाल के और universal set में से minus कर दो तो U A union C का whole complement आ जाएगा. और ये एक एक step brief किया हुआ है, सब क्वेश्चन आंसर सॉल्यूशन टेक्निकली आपको ब्रीफ किया है कि आपको कोई दिक्कत ना आए. दिस विल मेक योर क्वेश्चन 1, 2, 3 क्वेश्चन 4 को सर्कल करने. दिस इज अ क्वेश्चन डील्स विद द वेन डायग्राम, अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट. फाइन, दिस क्वेश्चन 4 को सर्कल करें और 4 के अलावा क्वेश्चन 4 and 5 दे आर वेरी इंपॉर्टेंट. फाइन, दिस आई विल ब्रीफ यू सेपरेटली. और क्वेश्चन 7 इज भी इंपॉर्टेंट मार्क करें. क्वेश्चन 7 को मैंने अभी भी आपको ब्रीफ कर दिया है, ये वाला पोजिशन था क्वेश्चन 7. क्वेश्चन 7 में क्या कह रहा है, क्वेश्चन 7 में ही सेइंग व्हाट इज ए यूनियन ए डैश, देन इट सेइंग 5 डैश इंटरसेक्शन ए, देन ही सेइंग ए इंटरसेक्शन ए डैश एंड यू डैश इंटरसेक्शन ए. ये क्वेश्चन 7 है. क्वेश्चन 7 के चार पार्ट्स होंगे, 1, 2, 3 and 4. फाइन, ए यूनियन ए डैश, 5 डैश इंटरसेक्शन ए, A intersection A dash, U dash intersection A. So आपको इसके आंसर्स बताने हैं. Very simple, fine. तो मैंने अभी भी आपको ब्रीफ किया कि ये यूनिवर्सल सेट है, ये A है और ये A dash है. अगर आप A को और A dash को कंबाइन करोगे, A union A dash, जो एलिमेंट इसमें प्रेजेंट है और जो इसमें प्रेजेंट नहीं है उन दोनों का यूनियन लेंगे तो क्या बन जाएगा, पूरा यूनिवर्सल सेट बन जाएगा. This is A union A dash is U. Fine. Fine. अब आप ध्यान से देखें, 5 डैश क्या होता है. 5 मींस नो एलिमेंट, 5 मींस नो एलिमेंट, 5 डैश मींस ऑल एलिमेंट, ऑल एलिमेंट मींस यूनिवर्सल सेट, 5 मींस नल सेट, नो एलिमेंट, नो एलिमेंट. तो 5 डैश का कॉम्प्लीमेंट क्या हुआ, ऑल एलिमेंट मींस यूनिवर्सल सेट. फाइन, सो 5 डैश इज यू. तो इसको मैं पहले सिंप्लीफाई कर सकते लिख सकता हूं कि 5 डैश बन गया यू इंटरसेक्शन ए. अब आप ध्यान से देखेंगे यूनिवर्सल सेट में और ए में क्या कॉमन है. अगर कोई मेरे को पूछे कि ये पूरा यूनिवर्सल सेट है और ये ए है, इन दोनों में क्या कॉमन है, यूनिवर्सल सेट में और ए में क्या कॉमन है, यूनिवर्सल सेट और सेट ए में क्या कॉमन है, यूनिवर्सल सेट और ए में ए कॉमन है जी. क्यों ए कॉमन है, आप सपोज करें यूनिवर्सल सेट है 1, 2, 3, 4, 5 और ए सेट है आपके पास, ए सेट है आपके पास 2, 3. तो व्हाट इज कॉमन इन, व्हाट इज कॉमन, व्हाट इज इंटरसेक्शन, व्हाट इज इंटरसेक्शन, यूनिवर्सल इंटरसेक्शन ए क्या होगा, दोनों में क्या कॉमन है, कॉमन क्या है, 2, 3 कॉमन है यहां पे, यहां पे तो क्या है, दैट इज 2, 3 इज व्हाट ए. सो यूनिवर्सल इंटरसेक्शन ए इज ए. और याद रखना यूनिवर्सल का यूनियन ए के साथ क्या होगा, यू होगा. अगर यूनिवर्सल और ए का यूनियन करना है, जैसे आपने यूनियन किया तो यूनियन क्या होगा, यूनिवर्सल सेट को इसका यूनियन क्या होगा, दैट इज यू. बिकॉज इन दोनों को यूनियन करेंगे तो सारे एलिमेंट आएंगे 1, 2, 3, 4, 5. फाइन, सो प्लीज डू सी टू इट, दिस इज द बेसिक फंडा. और व्हाट इज कॉमन इन ए एंड ए डैश, कॉमन इन ए एंड ए डैश, ए और ए डैश में अभी मैंने आपको ब्रीफ किया था, जो एलिमेंट ए में है वो ए डैश में नहीं है और जो ए डैश में है वो ए में नहीं है, तो इन दोनों के अंदर कुछ कॉमन है, नो एलिमेंट कॉमन. फाइन, फिर से इसको कैसे ब्रीफ करेंगे, यूनिवर्सल मीन्स ऑल सेट, यूनिवर्सल डैश कॉम्प्लीमेंट मीन्स नो सेट, नो एलिमेंट, यूनिवर्सल मीन ऑल एलिमेंट, U dash means no element. तो U dash का आंसर आएगा 5. और ये इंटरसेक्शन ऐसे से लिखा A. अब हमने इसको नहीं सॉल्व करना है, इसको सॉल्व करना है. फाइन,
तो यूनिवर्सल इज ऑल सेट ऑल एलिमेंट, तो यू कॉम्प्लीमेंट मीन्स नो एलिमेंट, नो एलिमेंट मीन्स फाइव, इंटरसेक्शन एज इट इज आया ए आया फाइव में, नल सेट में और ए में क्या कॉमन है, कुछ कॉमन है? नल सेट में कोई एलिमेंट ही नहीं है, ए में जितने भी एलिमेंट हो दोनों में कॉमन क्या आएगा, कॉमन इज नल सेट, फाइन। पर अगर कोई पूछे कि नल सेट में और यूनियन करेंगे ए का, तो आंसर ए आएगा, नल सेट का यूनियन ए इज ए, बट नल सेट का और ए का कॉमन प्रोपोजिशन क्या है, दैट इज फाइव। सो दिस इज ओवर विद ऑल दिस पॉइंट्स, फाइन, लेट्स कंटिन्यू विद दिस। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको वेन डायग्राम एक्सप्लेन करता हूं, वेन डायग्राम को दो तीन पार्ट से एक्सप्लेन करते हैं, वी कैन एक्सप्लेन वेन डायग्राम बाय न्यूमेरिकल क्वेश्चंस, न्यूमेरिकल वैल्यूज, वेन डायग्राम सॉरी डी मॉर्गन्स लॉ बाय न्यूमेरिकल वैल्यूज, डी मॉर्गन्स लॉ बाय वेन डायग्राम्स एंड डी मॉर्गन्स लॉ बाय आर्बिट्री एलिमेंट्स। डी मॉर्गन्स लॉ बाय आर्बिट्री एलिमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज गिवन इन द बी बुकलेट, दैट्स नॉर्मली नॉट डील विद द एनसीईआरटी वर्किंग, सो बट दैट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट। जो भी बच्चा डी मॉर्गन्स लॉ को तीनों मेथड से प्रूव करता है, न्यूमेरिकल इज वेरी सिंपल, दैट इज गिवन इन एनसीईआरटी, दिस इज क्वेश्चन नंबर 4 ऑफ एक्सरसाइज 1.5, वेन डायग्राम इज क्वेश्चन 5 ऑफ दिस, दीज आर टू सिंपल, बट डी मॉर्गन्स लॉ, प्रूविंग डी मॉर्गन्स लॉ विद आर्बिट्री एलिमेंट्स इज अ वेरी वेरी गुड लेवल क्वेश्चन, दैट्स अ क्वेश्चन ऑफ अ बी बुकलेट, उसको भी पिक करेंगे। एंड दिस इज ऑल फॉर दिस सेशन, एंड सी इन द नेक्स्ट क्लास विद कंटिन्यू वर्किंग ऑफ द सेम एक्सरसाइज, स्टार्ट फ्रॉम अ वेन डायग्राम। Thank you, see you in the next class. Thank you very much.